اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. رائٹ سائیڈ پہ جتنے معزز مہمان ہیں گرامی, اور میرے لیفٹ سائیڈ پہ جتنے معزز مہمان ہیں گرامی آج یہاں بیٹھے ہیں, سبھی کو السلام علیکم. میرے ڈی سی صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ نے بہت زور سے سنا. ہمارے اتنے معزز لوگ ہیں جن کو مجھے سلوٹ کرنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ جتنے پیرنٹس یہاں بیٹھے ہیں, والدین یہاں بیٹھے ہیں, یہ جتنے کیڈٹس ہیں, میں تو پہلے یہ کہوں گا کہ جس دعا کے ساتھ, جس صورت کے ساتھ ہمارے قاری صاحب نے اسٹارٹ کیا تھا, اگر اس کا ترجمہ ہم سمجھیں تو انہوں نے یہ کہا کہ والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو. اور یہ کوئی اور نہیں کہہ رہا, یہ میرے اللہ کا فرمان ہے. تو آج جتنے کیڈٹس سامنے کھڑے ہیں, انہیں اپنے پیرنٹس, اپنے والدین کو میں سمجھتا ہوں کہ سلوک کرنا چاہیے, اور میں بھی سلوک کرتا ہوں کہ یہ وہ ماں باپ ہیں, اور پورے پاکستان سے ہر قوم کا فرد یہاں موجود ہے جنہوں نے بڑی محنت سے, بڑی لگن سے آپ لوگوں کو یہاں آج اس مقام پر پہنچایا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت زوردار تالیاں جو ہیں وہ ہونی چاہیے. اور پھر ان اساتذہ کے لیے بھی, فیکلٹی کے لیے, اور یہاں کے پرنسپل صاحب کو زوردار تالیاں, جنہوں نے بڑی محنت سے آج آپ کو یہاں لا کے کھڑا کیا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ میرے پاکستان کا مستقبل ہے جو سامنے کھڑا. مجھے نہیں پتا اس میں سے کون کل نیوی چیف بھی بن سکتا ہے, میرے اس ملک کا آرمی چیف بن سکتا ہے, میرے اس ملک کا ایئر چیف بن سکتا ہے. میری دعا ہے کہ اتنے سے ہو گئی, کیونکہ جو محنت ہے, یہ جو لگن ہے, اور آج جس طرح صبح سے یہ والدین میں دیکھ رہا تھا جس طرح گاڑیوں میں یہاں پہنچے ہیں اپنے سپوت نوجوانوں کو دیکھنے کے لیے کہ وہ پاکستان کا کل ہے, بہترین مستقبل ہے. اور میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اسی طرح سے آگے کا سفر جاری اور ساری رکھے. میں آج اس کیڈٹ کالج سانگڑ کے 27th کنوکیشن کے جو منعقد کیے جانے پر مجھے ایز اے مہمان خصوصی یہاں بلایا ہے, تو میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں پروموٹر ذیشان جی صاحب کا. تھینک یو پرنسپل صاحب, آپ نے مجھے یہاں بلایا, اور ریئر ایڈمرل محمد سلیم صاحب کا بھی جو یہاں خود بھی موجود ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان نیوی, جس طرح سے بھی میری بات ایڈمرل صاحب سے ہو رہی تھی, اور جتنی کوشش اور کاوش مجھے ان میں نظر آئی ہے آپ کے مستقبل کو لے کے, اس کیڈٹ کالج سانگڑ کو لے کے, جس طرح یہ چاہتے ہیں کہ یہ سلسلہ اور مزید وسیع ہو, اور جو پلاننگ یہ لوگ کر رہے ہیں, تو میں اس پر بھی آپ کو محمد سلیم صاحب اور مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ چاہتے ہیں کہ یہ سلسلہ اور بڑھے, ایکسپینشن ہو, اور ڈسکس یہی ہو رہا تھا کہ اب اس کو اگلے سال اس طرح 1000 کیڈٹ کے اوپر لے کر جایا جائے, تاکہ جو لوگ ہیں جو یہاں چاہتے ہیں ایڈمیشن لینا, ان کو بھی موقع ملے. تو میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی بحیثیت گورنر سندھ اور سندھ گورنمنٹ کی طرف سے جو بھی ممکن ہو سکا ہمارا تعاون آپ کے اس کیڈٹ کالج ساگر کو رہے گا. اور میں چیف منسٹر جو ہمارے نگراں وزیر اعلیٰ ہیں ان سے جا کر ضرور بات کروں گا, کہ آج میں نے یہ سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے, اور ایک بہترین جسے کہتے ہیں کہ
सर्विस है जो आप अपने आने वाले मेहमानों को दे रहे हैं, तो इसमें सिंध गवर्नमेंट भी आपके शाना पहचाना इंशाल्लाह खड़ी हो। अच्छा, अब दो तीन बातें ऐसी हैं या तो जो मुझे गवर्नर हाउस से तकलीफ लिख के दी गई है, अगर ये पेरेंट्स लोग अगर ये सुनना चाहते हैं तो मैं ये पढ़ के सुना दूं या कुछ दिल की बात कर दूं। दिल की बात होनी चाहिए। तो लिखी हुई बात तो इसमें ये थी कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान बड़ा तरक्की कर रहा है और जिस शहर सांगढ़ में हम बैठे हैं ये पेरिस का समा पेश कर रहा है। तो ये पेरिस आपने देखा है सांगढ़ में? क्या हमें एक बेस्ट जिसे कहते हैं जबरदस्त कौम बनना चाहिए या नहीं चाहिए? एक अच्छा पाकिस्तानी बनना चाहिए या नहीं चाहिए? क्या वजह है कि हम सब कुछ बन गए अच्छा पाकिस्तानी नहीं बन सकते? आज अगर मैं एज ए फर्द बात करूं तो हम सभी कुछ ना कुछ है, पाकिस्तान के अंदर भी और दुनिया में जहां भी ये पाकिस्तानी जाता है अपना नाम और मकाम बनाता है। फिर क्या वजह है कि इस पाकिस्तान में रह के हम अच्छे पाकिस्तानी नहीं बन रहे? क्या वजह है कि दुनिया तरक्की कर रही है, हम बहसियत कौम तरक्की नहीं कर? आज पाकिस्तान जैसा अजीम मुल्क जो बड़ी शहादतों कुर्बानियों के बाद हासिल किया, आज ये वतन आप लोगों के लिए हासिल किया गया है कि आप, आपका खानदान और आपके बच्चे इस पाकिस्तान में एक अच्छी और खुशहाल जिंदगी बसर कर रहे हैं। लेकिन क्या ये मकसद हासिल हुआ? आज सभी लोग परेशानी में शिकार हैं कि पता नहीं इस पाकिस्तान का क्या होगा। हम एक और दो बिलियन डॉलर आईएमएफ के सामने मांग रहे, जबकि मेरे पास ऐसे जबरदस्त हिम्मत वाले जवान मौजूद हैं, मेरे पास बेहतरीन पाकिस्तान में नेवी मौजूद है, बेहतरीन एयरफोर्स मौजूद है, बेहतरीन अफवाज पाकिस्तान मौजूद है। हम एक एटमी ताकत है, हम एक गैरतमंद कौम है। हमने पड़ोसी मुल्क भारत से आजादी इसलिए ली थी कि उसके सामने सीना तान के खड़े हो, माशी तौर पर, इखलाकी तौर पर, माशरती तौर पर। क्या हमने उस आजादी के बाद कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना, जिनकी तस्वीर भी यहाँ आवेजा है, और इल्लामा इकबाल के इस ख्वाब की ताबीर असल में की? मैं आपसे पूछता हूं, की या नहीं की? क्या जवाब है आप लोगों का? नहीं की। क्यों नहीं की? उसकी दो बड़ी वजह है। एक तो हम एक कौम नहीं बन सके। आज हमें एक कौम बनना था आजादी के बाद, हम मुख्तलिफ फिरकों में बढ़ गए, मुख्तलिफ कौमियतों में बढ़ गए, हम सियासत में बढ़ गए, हम भूल गए कि हमें एक अच्छा सच्चा पाकिस्तानी बनना और अपनी इस कौम को दुनिया के सामने बावर कराना था कि हमने जिस इंडिया भारत से आजादी ली थी, हम उसके मुकाबले में माशरती और माशी तौर पे खड़े हैं। लेकिन बदकिस्मती रही, हुक्मरानों ने भी वो कुछ नहीं किया जो आपके लिए करना चाहिए था। पूरे पाकिस्तान में तालीम का निजाम, सेहत का निजाम आप लोगों के लिए मुफ्त और मियादी होना चाहिए था, जो कि हमारे हुक्मरान मुझ समेत आपके लिए नहीं कर सके। लेकिन मैं खराजे तहसीन पेश करता हूं पाकिस्तान नेवी के इन जवानों को जो पूरे पाकिस्तान में इस तालीम को आम करने के लिए अपना हिस्सा डाल रहे हैं। मैं कहता हूं कि हमें पाकिस्तान नेवी के लिए जोरदार तालियां बजानी चाहिए।
राज्य तहसीन पेश करना चाहिए और हमें अब जागना होगा। 76 साल गुजर चुके हैं, 76 साल गुजर चुके हैं, हमें अब ये सोचना है कि दुनिया कहाँ जा रही है, दुनिया आईटी के सेक्टर में कहाँ से कहाँ पहुंच गई है, दुनिया तरक्की की मनाजिल तय कर रही है और आज भी हम पाकिस्तान में एक दूसरे को ठीक कर रहे हैं। आज भी हम मोटरसाइकिल खरीदने के ख्वाब देख रहे हैं जबकि दुनिया में लोग रेंज रोवर, लैंड क्रूजर, लैम्बोर्गिनी जैसी गाड़ियों के ख्वाब देखते हैं। मेरे इस शहर, मेरे इस सूबे के लोग मीठे पानी के लिए तरस रहे, बिजली के लिए तरस रहे। क्या इसलिए हमने ये वतन लिया था? हमने वतन हासिल किया था कि हम अपने पैरों पर इज्जत के साथ एक इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में रहेंगे, गैरत के साथ रहेंगे, एक कौम बन के रहेंगे। लेकिन कुछ गलतियां हुक्मरानों से हुई और कुछ आपका भी कसूर है। इसलिए आपका कसूर है कि खामोश रहने वाला सबसे बड़ा मुजरिम होता है। जब इस पाकिस्तान को कुछ लोगों की जानिब से दोनों हाथों से लूटा जा रहा था, आपके वसाइल पर कब्जा किया जा रहा था, तो आप लोग खामोश थे। अगर ये शऊर पैदा हो जाता कि हमें अपने इस वतन अजीज के वसाइल को नहीं लूटने देना, उस पर आवाज उठानी है, तो शायद ये दिन हमारे लिए ना आता कि आज 1 और 2 बिलियन डॉलर हम IMF से मांग रहे हैं भीख की तरह। हम तो वो मुल्क थे जिसने हमारे पड़ोसी मुल्क UAE दुबई को, अगर आज एमिरेट्स एयरलाइन का बोर्डिंग कार्ड देखें तो उस बोर्डिंग कार्ड के ऊपर उस नंबर से पहले EK लिखा हुआ है। ई से एमिरेट्स है और के से कराची है। उनको एयरलाइन हमने बना के दी, उनको पहला जहाज, पहला पायलट PIA ने दिया। आज एमिरेट्स एयरलाइन साल का $3 बिलियन प्रॉफिट करती है और मेरी एयरलाइन PIA आप सबके सामने। क्यों हुआ ये सर? ये शहर सांगर हो या सिंध, जो सूफियाओं की धरती है, लाल शहबाज कलंदर की धरती है, मेरे इस सूबे में क्यों नहीं तालीम सेहत का आला म्यार है? अरबों रुपए के हमें फंड्स मिलते हैं, बजट मिलते हैं आप लोगों के लिए, आपके लिए, लेकिन सब कुछ करप्शन की नजर हो रहा है। तो हमें नजर रखनी है और हम अगर सब मिलकर चाहें, कोई मसीहा नहीं आएगा, आप सबको, इन सबको एक दूसरे का मसीहा बनना है, एक दूसरे का हाथ थामना है और कोई वजह नहीं। अगर आप सब एक दूसरे का मसीहा बनेंगे तो किसी शायर ने खूब कहा कि जब अपना काफला अज़्मो यकी से निकलेगा, जब अपना काफला अज़्मो यकी से निकलेगा, जहां से चाहेंगे रास्ता वहीं से निकलेगा। और ये मैं शेर पाकिस्तान नेवी की नजर करता हूं, और जो बांटेगा दुनिया में रोशनी अपनी, और बांटेगा दुनिया में जो रोशनी अपनी, वो आफताब इसी सरजमीन से निकलेगा। और एक शेर मैं IMF की नजर कर रहा हूं, आजकल बड़ा चर्चा है, IMF का नाम सुना है? जिसके कर्जे तले हम फंसे हुए, जो हमें तरक्की नहीं करने दे रहा है, लेकिन हमारी निगाहें उसी पर थमी है, उस IMF की नजर है ये शेर। ना हम सफर न किसी हम नशी से निकलेगा, ना हम सफर न किसी हम नशी से निकलेगा, हमारे पांव का कांटा हम ही से निकलेगा, हमें नहीं चाहिए किसी की मदद। वतन की मट्टी हमें एड़ियां रगड़ने, वतन की मट्टी हमें एड़ियां रगड़ने दे,
हमें यकीन है कि ये चश्मा इसी कैडेट कॉलेज सागर से निकलेगा। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो, हमें इस यकीन के साथ आगे का सफर जारी रखना है। एक तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना है कि जो हम हैं इस हाल में हैं, जब तक शुक्र नहीं करेंगे आगे नहीं बढ़ सकेंगे। और मेरे ये जितने जवान आज यहाँ खड़े हैं, इनको मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बताता हूँ कि जिंदगी में एक लफ्ज है लॉ ऑफ अट्रैक्शन, वो हमेशा पॉजिटिव रखना। जो बनना चाहते हो उसे रोजाना सोचना, जो बनना चाहते हो उसे रोज सोचा करो, जो है उस पर रोज अल्लाह का शुक्र अदा किया करो। अल्लाह ताला यकीनन जो तुम चाहोगे तुम्हें जरूर बनाएगा। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। एक बार सब जोर से मिलकर हम आवाज होकर कहते हैं, पाकिस्तान जिंदाबाद।